वो जो कल तक मेरी आंखों में बसता था, आज अजनबी की तरह नज़रें चुराता है। जिसे मैं दुआओं में मांगती रही रोज़, वो अब किसी और के नाम मुस्कुराता है। मैं टूटी तो थी, मगर बिखरी नहीं। हर आंसू ने मुझे थोड़ा और मजबूत किया। वो गया तो सही, पर खुद को साथ ले गया। और मैं बस खुद से मिलने को जी रही हूँ। अब ना कोई शिकवा, ना इल्ज़ाम बाकी है। सिर्फ कुछ अधूरे पन्ने और सवाल बाकी है।